हेलो फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा पक्षी है जिसकी आंखें उसके दिमाग से बड़ी होती है। जी हाँ, आपको बता दें कि ये पक्षी दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी यानी शुतुरमुर्ग है। साथ ही ये दुनिया का इकलौता ऐसा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता। ये अपने मजबूत पैरों पर बहुत तेज दौड़ते हैं। इन पर जब कोई खतरा आ जाता है तो ये अपने पैरों को किसी हथियार की तरह इस्तेमाल करते हैं। क्या तुम यह जानते हो कि इनकी आंखें इनके दिमाग से भी बड़ी होती हैं? इनका वजन लगभग 120 किलोग्राम होता है। इनके अंडे भी सभी पक्षियों से बड़े होते हैं। इनके एक अंडे को उबालने में लगभग 2 घंटे लगते हैं, इसलिए इनके घोंसले भी 3 मीटर चौड़े होते हैं। ये ऊंट की तरह काफी समय तक बिना पानी पिए रह सकते हैं। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।